हे गाइस, मेरा भी नवीन आप देखिए नवीन टेक्निकल जोन। तो गाइस आज हम बात करेंगे रियलमी फ़ोन के बारे में। एंड गाइस आज का हमारा टॉपिक है साउंड प्रॉब्लम फिक्स, स्पीकर नॉट वर्किंग प्रॉब्लम फिक्स। तो गाइस अगर आपके फ़ोन में रियलमी के फ़ोन में आपको साउंड सुनाई नहीं देता, किसी भी चीज़ का आपको किसी भी चीज़ का नोटिफिकेशन प्राप्त होता है तो आपको साउंड्स प्राप्त नहीं होता, आपको साउंड्स सुनाई नहीं देता, तो आप कैसे यह प्रॉब्लम को फिक्स करेंगे। तो गाइस वीडियो को लास्ट तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो आपके करिएगा सेटिंग्स को ओपन कर दीजिएगा एंड यहाँ पे आप जाइएगा साउंड एंड वाइब्रेशन सेटिंग्स पे एंड यहाँ पे आप साउंड मोड पे क्लिक कर दीजिएगा एंड यहाँ पे आप चेक कर लीजिएगा कि आपका फ़ोन साइलेंट मोड पे तो नहीं है। अगर आपका फ़ोन साइलेंट मोड पे होगा तो यहाँ पे आप रिंगिंग वाला ऑप्शन को सिलेक्ट कर दीजिएगा एंड यहाँ से आप मीडिया वॉल्यूम, रिंगटोन्स वॉल्यूम, नोटिफिकेशन वॉल्यूम एंड अलार्म वॉल्यूम को आप यहाँ से इंक्रीज़ कर दीजिएगा, बढ़ा दीजिएगा। एंड यहाँ पे आपको नीचे में देखिए हैप्टिक्स एंड टोन्स वाला ऑप्शन को क्लिक कर दीजिएगा एंड यहाँ पे आप डायल पोइट टोन्स वाला ऑप्शन को ऑन कर दीजिएगा, लॉक स्क्रीन साउंड को ऑन कर दीजिएगा एंड यहाँ पे आपको और भी कुछ ऑप्शन दिए जाते हैं तो आप इसे भी ऑन कर दीजिएगा। एंड उसके बाद देखिए यहाँ पे आप देखिए अबाउट डिवाइस पे जाइएगा एंड यहाँ पे आप अपडेट चेक कर लीजिएगा कि आपके फ़ोन में कोई अपडेट तो नहीं आया। अगर आपके फ़ोन में कोई भी अपडेट वगैरह आया होगा तो यहाँ से आप अपने फ़ोन को देखिए, यहाँ से अपडेट कर दीजिएगा अपने फ़ोन को, तो आपके फ़ोन में प्रॉब्लम फिक्स हो जाएंगी। हमारे फ़ोन में तो अभी कोई अपडेट नहीं आया है तो हम यहाँ पे अपडेट नहीं कर रहे, तो आप इस टाइप से यह सेटिंग्स कर लीजिएगा तो आपके फ़ोन में यह प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी। तो गाइस यह था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।